दूसरों से गजब नेचुरल इंसिडेंट नंबर 1। अब आपने वाटरफॉल तो देखे होंगे जो पानी का होता है, बट क्या आपने कभी ऐसा वाटरफॉल देखा है जिसमें रेत बहता है? तो एक्चुअल में ऐसा वाटरफॉल एग्जिस्ट करता है सऊदी अरबिया में। बिकॉज हम सबको पता है कि सऊदी अरबिया एक डेजर्ट पर बसा हुआ कंट्री है। तब जब वहाँ का डेजर्ट में बहुत ऊंचे ऊंचे सैंडविच बन जाते हैं, तब उस पर से रेत स्लाइड होने लगते हैं और ये इफेक्ट एक वाटरफॉल की तरह दिखता है जिसमें रेत बहता है। बट कई कई मशरूम सब परफेक्ट सर्कल में उगे रहता है जिसे फेरी रिंग कहते हैं। तो सवाल यह है कि आखिर सारे मशरूम ऐसे उगते कैसे हैं? आखिर इसके पीछे की मिस्ट्री क्या है जो पूरे के पूरे सर्कल में उगे रहता है? इसके पीछे का राज क्या है आज तक कोई नहीं जान पाया।